हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों एक नया वीडियो में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। तो सभी लोग बोलते हैं कि गाड़ी को सुबह के टाइम में वार्म अप करना चाहिए, स्टार्ट दे के थोड़ा टाइम रुकना चाहिए। ये बात क्यों होता है वो मैं आप लोगों को डिटेल्स में आज बताऊंगा। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लेना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए आपका सुबह का जो टाइम है, मतलब गाड़ी आपका रात में बन गया तो गाड़ी क्या होता है, रेस्ट में रहते हैं, जिसकी वजह से इंजन ऑयल जो है वो एकदम से नीचे में आ जाते हैं। ऊपर में इंजन के हेड में जो है इंजन ऑयल नहीं रहते हैं, तो जिसके वजह से सभी लोग बोलते हैं कि इंजन को स्टार्ट करके 1 मिनट या फिर 50 सेकेंड आप इंजन को वार्म अप करना चाहिए। तो इसका रीज़न यही है कि इंजन ऑयल जो है वो नीचे रहते हैं, तो इंजन ऑयल को ऊपर में पहुंचने तक थोड़ा सा टाइम लगता है, जिसकी वजह से आपका थोड़ा सा वेट करके आप गाड़ी को चलाएंगे तो आपका भाल्व में या फिर आपका टाइमिंग चेन या फिर जितने भी सारे पार्ट्स रहते हैं हेड में, तो उनमें इंजन ऑयल पहुँच जाते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी की जो आपका फ्रिक्शन है वो अच्छा हो जाता है और डैमेज होने के चांस जो है वो कम रहते हैं। जितने भी सारे मटेरियल पार्ट्स है वो अच्छे रहते हैं इंजन ऑयल लुब्रिकेट होने के बाद, मतलब फ्री हो जाते हैं। इसके वजह से आपका बियरिंग वगैरह या फिर टाइमिंग चेन जितने भी सारे पार्ट्स रहते हैं तो वो अच्छे रहते हैं। तो इसलिए बोलते हैं कि गाड़ी को स्टार्ट करके थोड़ा टाइम वेट करना चाहिए,